आईफोन 13 प्रो मैक्स बैक गिलास चेंज करना है आज इसका। ये मैंने टेप लगाई है, लेजर ना चले इसके ऊपर, इसलिए अब दिखाएंगे आगे आपको। तो चीज में आएगा नहीं शो। ये बैक गिलास अब हटाएंगे, लेजर चली है इसके ऊपर। भाई कर ले लीजिए मनीष भाई। हाँ मनीष भाई तुम यार जल्दी करना कभी तो 500 ना मिल रहा नहीं तो पूरा देना 1001 का और 3 अभी तो 500 खुला दे दे, खुला के छोड़ने की मैंने की 2000 को खुला दे दे। तुम 2000 का दे दो, तुम कह रहे ना कि 500 खुला दे दे। ले लीजिए यार, भी नहीं तुम तो यार ले लो भाई 2000 ले गए 2 पीस के पूरा।
काम कर रहा पल्ली साइड क्या लेना और के यहाँ से कूद का आया वो बड़ी बड़ा दीवार नहीं जाएगा किसने ठेकेदार बनाया इसको अरे तो भाई इसके बाप ने कह दी होगी बात इसमें कोई शक नहीं है ये पेड़ किसने वो पहाड़ किसने बोला नहीं कसम से तो गणित वाली बात भी मतलब नहीं हो सकता है उसके पास जाता तो अगर मैं उसको नाम बता देता हूँ तो मतलब मेरे परिवार को जाएगा गुल्लू ये उठ के चला जाना। हाँ तो उनसे पूछ ले, ना मना करे तो सेट पैक करके वापस देने को ले, पर कस्टमर को वो मत करो ना। वो तेर से भी ज़्यादा हो रहा है।